لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم تر كيف فعل ربك بعاد ارم ذات العماد الذي لم يخلق مثلها في البلاد صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم جزا الله تعالى عنا محمد ما هو اهله میرے بھائی اور دوستو پچھلا جمعہ عرض کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے بڑی بڑی قوموں کو آباد فرمایا جو لحیم شہیم قداور عمر کے اعتبار سے طاقت کے اعتبار سے پیسے کے اعتبار سے وہ جسمانی اعتبار سے ہر زاویے سے اللہ نے ان کو بڑا طاقتور بنایا اور وہ باغی ہو گئے تو اللہ آپ کو پتہ ہے اللہ سے بڑا صبر کرنے والا کوئی نہیں اللہ سے بڑا برداشت کرنے والا کوئی نہیں اللہ سے بڑے ظرف والا کوئی نہیں اور اللہ سے زیادہ مہلت دینے والا کوئی نہیں لیکن جب پکڑتے ہیں اللہ تو عبرتناک انجام ملتا ہے ساری دنیا کی تاریخ 10,000 سالہ تاریخ بنتی ہے حضرت نوح علیہ السلام جیسی ہستی کو حضرت آدم کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کا ٹاپ میں نام آتا ہے اگرچہ دنیا میں نبی ہیں تو اس کے باوجود ان کا نام ٹاپ پر ہے 950 سال کفار نے تنگ کیا پتھر مارے الزامات لگائے تہمتیں لگائی اللہ نے برداشت کیا یہاں تک کہ نبی کی برداشت ختم ہو گئی تب نبی نے ہاتھ اٹھایا اللہ ان کو غرق کر دے تو اللہ نے حکم دیا ٹھیک ہے آپ اپنا انتظام فرمائیے اپنے 82 بندے ساتھ لے لیجئے 950 سال میں 82 بندے مسلمان ہوئے ان میں اپنا بیٹا بھی شامل کوئی نہیں اور مخلوقات میں سے یہ پٹی جو تھی سارے زمین حضرت نوح علیہ السلام کے دور کی یہ عراق کی تھی عراق کا علاقہ اکثر شامل تھا اس میں اس وقت دنیا محدود تھی یہ نہ امریکہ دریافت تھا نہ آسٹریلیا تھا نہ جاپان تھا نہ نیوزی لینڈ تھا نہ یورپ یہ تو بعد میں ہوا کیا تو ابتدا سے ہی تو اللہ نے 950 سال مہلت کے بعد غرق کیا اسی طرح فرعون کو دیکھنے کتنا اللہ نے برداشت کیا اللہ کتنا بڑے حوصلے والے ہیں کتنے بڑے ظرف والے ہیں کتنے بڑی برداشت اور صبر والے ہیں کہ ہم لوگ تھوڑی سی پریشانی پر تنگ ہو جاتے ہیں مثلا کوئی پریشان کرے ہم تنگ ہو جاتے ہیں کوئی گالم گلوچ کرے ہم برداشت سے باہر ہو جاتے ہیں ہمیں کوئی تکلیف دے بڑی مشکل سے برداشت ہوتا ہے ہم سارے الا ماشاء اللہ اس لیے اللہ کے بعد سب سے زیادہ صابر شاکر صبر کرنے والے برداشت کرنے والے اللہ کے بعد اللہ کے حبیب محمد عربی صلی اللہ تعالی وسلم انبیاء سے زیادہ ہے کوئی نبی دیکھو نبی سارے صبر والے ہوتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں سارے ظرف والے ہوتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں سارے ہمت والے ہوتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں لیکن قیامت کے دن ہوگا نا سارے نبی جائیں گے حضرت آدم کے پاس آئیے اللہ سے درخواست کیجئے وہ سخت دن ہوگا سخت لمحات ہوں گے کہ نبی گر پڑیں گے یا رب مجھے بچا دے یا رب مجھے بچا دے تو یہ حساب شروع کرنے کے لیے تاکہ کچھ نہ کچھ ادھر ادھر کا فیصلہ ہو تو یہ سختی سے نکلیں حضرت آدم کے پاس جائیں گے کہ نہیں میرے بس میں نہیں میں اللہ سے یہ بات نہیں کر سکتا حضرت نوح علیہ السلام کے پاس یا نوح آپ جائیے میرے بس میں بھی نہیں ہے میں بات نہیں کر سکتا یہ وجہ کیا ہوگی وجہ وہ بیان الفاظوں میں مشکل ہے اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے پاس جائیں گے تو وہ بھی بے بس میں بھی کچھ نہیں کر سکتا حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ بھی بے بس میں بھی کچھ نہیں کر سکتا یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بے بس میں بھی کچھ نہیں کر سکتا اور آخر میں سارے انبیاء محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی اس وقت اللہ کے حبیب نے خود فرمایا کہ میں ایسی حمد بیان کروں گا جس سے پہلے اس کے بعد کوئی بیان نہیں کر سکتا ایسی تعریف کروں گا اللہ کی اگر کوئی غصے میں ہو نا تو اس کی تعریف شروع کر دو تو وہ ٹھنڈا پڑ جاتا ہے کوئی ہائپر ہو گیا ہو تو اس کے کلمات اس کے لیے اچھے کہو
तो वो बर्दाश्त करना शुरू कर देता है। इसी तरह तो लेकिन अल्लाह तो मुख्तलिफ है, अल्लाह तो इन चीज़ों से मुतासर नहीं होते, ना गर्मी से, ना सर्दी से, ना किसी के गुनाहगारी होने से, ना किसी के नाफरमानी से, किसी एतबार से भी अल्लाह तो मुतासर होते नहीं हैं। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तारीफ़ ऐसी करेंगे जिसमें अल्लाह उस दिन भी सख्त दिन होगा, लेमन अल मुल्क अल यौम लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, कहाँ है ऐन अल जब्बारून, कहाँ हैं वो जालिम लोग जो आज दंदनाते फिर रहे हैं, बच्चों पर जुल्म करते हैं, बच्चियों पर जुल्म करते हैं, खुसूसन आजकल देखें फ़लस्तीन, कश्मीर तो है ही पहले से ही, फ़लस्तीन पर कितना जुल्म हो रहा है, वो अल्लाह क़यामत के दिन झंझोड़ेंगे पूरी कायनात, ऐन अल जब्बारून, कहाँ हैं वो जालिम जो जुल्म करते थे। तो खैर अल्लाह की बर्दाश्त देखें, अल्लाह हद कर देते हैं बर्दाश्त करने में। ये पैगाम होता है बंदू को भी, कितने बच्चे कत्ल कर रहे हैं इसराइली, इसराइली के अल्लाह को महबूब है, इसराइली के अल्लाह को पसंद है, इसराइली के अल्लाह के हाँ इनको छूट मिली हुई है, नहीं नहीं नहीं, ये अल्लाह अपनी आखिरी हद दिखाते हैं कि मेरा सब्र, मेरी बर्दाश्त, मेरा ज़र्फ देख लो, मेरा करम देख लो कि काफिर के साथ भी। तो खैर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम आखिर का तंग आ गए, अल्लाह ने गर्क कर दिया, कौम आद, कौम समूद, कौम लूत, आखिर में यकीनन उनका अंजाम तबाही। अच्छा ये जितनी तबाहियां हैं, जितनी तबाहियां, इसमें नमाज नहीं है, इसमें रोज़ा नहीं है, इसमें हज नहीं है, इसमें कोई तहज्जुद छोड़ना नहीं है, इसमें कोई जिक्र छोड़ना नहीं है, तिलावत छोड़ना नहीं है, सारे वो गुनाह हैं जो बंदू से रिलेटेड है, हम सारे इसमें मुजरिम हैं, हम सारे गलतियाँ करते हैं, हम सारे कोताहियाँ करते हैं। अच्छा हम नमाज किसी हद तक पढ़ लेते हैं, रोज़े भी किसी हद तक कर लेते हैं, हज भी कहीं ना कहीं मार धाड़ करके कर लेते हैं, तहज्जुद भी किसी ज़ुमरे में आ जाता है हमारा, लेकिन हम बंदू में मामले में हम सारे नाकाम हो जाते हैं। वो बंदा बीवी हो, बच्चे हों, बहन भाई हों, वालिदैन हों, पड़ोसी हों, रिश्तेदार हों, हम सारे इसमें नाकाम हो जाते हैं। तो जितनी कौमों को अजाब दिया अल्लाह ने, सारी कौम को अजाब नहीं दिया, टोटल दर्जन प्लस है सारी कौमों को जो अजाब दिया, उनमें नमाज की वजह से कोई भी नहीं है, उनमें हज की वजह से कोई भी नहीं है, उसमें तहज्जुद की वजह से कोई भी नहीं है, जिक्र तिलावत की वजह से कोई भी नहीं, सारे बंदों के साथ रिलेटेड अमाल हैं जिसकी वजह से अल्लाह ने बर्बाद किया, उनको गर्क किया। तो अल्लाह छूट देते हैं, अल्लाह मोहलत देते हैं। देखें ना दुबई, छोटी सी बारिश अल्लाह ने शुरू कर दी, जदीद शहर है दुनिया का, दुनिया में चंद मुनफरद जगहों में से एक जगह है ये दुबई, थोड़ी सी बारिश अल्लाह ने बरसा दी, सारा दुबई जेरे आब आ गया। हुआ क्या है, कब से नाफरमानी हो रही है, अब नाफरमानी की, जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म करें कि काफिर आए ना इस पट्टी में, काफिर दाखिल ना हो, वो काफिर को मुकाबले में इबादत ना करने दी जाए, एक तो ये काफिर हमारे मुल्क में भी रह रहे हैं, अमन के साथ रहें और अपनी इबादत करें, अपनी चार दीवारी में इबादत करें, कोई हर्ज नहीं, लेकिन टक्कर में आए, मुकाबले में इबादत करें, ये शरीयत पसंद नहीं करती। दुबई में जो ये इनका खुला है हिंदुओं का, ये टक्कर में खुला है, ये मुकाबले में खुला है, इसलिए कि दुबई, शारजा, अबूधाबी सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हिंदू की है, वो हिंदू बड़े बड़े शॉपिंग मॉल है, जब अपने शॉपिंग मॉल है ना, ये चेज, इम्तियाज, लकी वन, हैपर, जितने सबसे ज़्यादा बड़े बड़े स्टोर वहाँ हिंदुओं के, हिंदू। अच्छा दुबई का कानून था कि हर मुल्क में कुछ ना कुछ हो, अब पाकिस्तानी को रखते नहीं है, ये जो सुपर स्टोर है इनके पाकिस्तान को नहीं रखते, अपने इंडियन को बुलाते हैं, हिंदू को बुलाते हैं, इंडिया के मुसलमान भी हैं वहाँ लेकिन हिंदू ज़्यादा है। तो अल्लाह ने कैसे छूट दी, कितनी मोहलत दी, कितनी ढील दी, थोड़ी सी बारिश को बरसा दिया, पूरा दुबई जेरे आबाद। तो अल्लाह ऐसे ही करते हैं, छूट देते हैं, मोहलत देते हैं, मोहलत मोहलत आखिरी हद तक देते हैं, यहाँ तक कि कौम यूनस अजाब आ गया और अजाब यहाँ तक पहुँचा हुआ है, सर तक पहुँचा हुआ है, कौम को गर्क होना है, वही खड़ी हुई थी कौम, या यूनस के रब हम तौबा करते हैं, हमारी गलती को माफ़ फरमा। हालांकि हज़रत यूनस अलैहिस्सलाम कौम को छोड़ चुके थे, कौम को छोड़ चुके थे, लेकिन कौम ने तौबा कर ली, अल्लाह ने तौबा माफ़ कर दी। तो ये अल्लाह की बर्दाश्त आखिरी हद तक, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब कोई बंदा गुनाह करता है ना,
तो ये गुनाह लिखने वाला है, ये नेकी लिखने वाला है, ये बड़ा है ये छोटा है। ये कहते हैं सर मैं क्या नेकी ये गुनाह लिख लूँ, ये बड़ा है चूंकि, कहते सॉरी अभी नहीं तुम बोला। तो यहाँ तक एक हदीस में है, जब तक ये बंदा गुनाह करने वाला बता ना दे, ये इजाजत नहीं देता इसको लिखे। एक दिन गुजरे, शायद ये तौबा कर ले, ये कहते मोहलत दे दो, दो दिन तौबा कर ले, तीन दिन, तो आखिरी हद तक ये इजाजत नहीं देता कि इसको लिखे। जब ये बंदा बता देता है कि मैंने ये फला जुर्म किया है, गुनाह किया है, तो ये कहते आप तो गुनाह बना चुका है, गवाह बना चुका है, आप तो गुनाह करके, शवाहद इसके आगे सामने खुद इसकी जबान से, अब मजबूरी है आप इसके गुनाह लिखो। इतना हद तक अल्लाह बर्दाश्त करते हैं। यहाँ तक के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर गुनाह कर लिया नमाज पढ़ ली, गुनाह खत्म, गुनाह कर लिया नेकी कर ली, गुनाह खत्म, गुनाह कर लिया कि अच्छाई कर ली, गुनाह खत्म। तो इनको जो कौमों को अल्लाह ने बर्बाद किया, ये वो कौमें थीं जिन्होंने तौबा नहीं की, कोई नेकी नहीं की, कोई नेकी नहीं की। जहाँ जिस कौम ने नेकी की या तौबा की, अल्लाह ने गुनाह माफ़ कर दिया। कौम यूनुस ऐसा अज़ाब आया हुआ कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम निकल गए, अल्लाह माफ़ कर दे, अल्लाह ने सारे गुनाह माफ़ कर दिए। जिन कौमों को गर्क किया वो ढीठ थी, आदि मुजरिम भी थी, ढीठ थी। ढीठ को अल्लाह मोहलत भी नहीं देता, ज़्यादा छूट भी नहीं देता, छूट भी नहीं देता। और फिरौन ने उस वक्त तौबा की जब वो गर्क हो रहा था, शायद इस पहले लम्हे में तौबा कर ले तो अल्लाह उसको भी माफ़ कर देते। क्यों? इमाम गजाली रहमतुल्लाह लिखे है, सबसे बड़ा मुजरिम फिरौन से भी शैतान है। शैतान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पहुंच गया, मूसा कहाँ जा रहे हो? मैं जा रहा हूँ कोहिनूर पर, अल्लाह से मुलाकात होगी। जी हाँ, मुलाकात होगी, अल्लाह से पूछना ऐसा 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 है, वो ये जुर्म ये गुनाह ये गुनाह ये नाफरमानी कर रहा हो, वो तौबा करे तो क्या होगा? अल्लाह ने कहा है मूसा आप इसको जानते हो? नहीं अल्लाह। अल्लाह ने फरमाया ये फनकार है, शैतान है, जाओ इसको कह दो, इस फनकार को। अल्लाह ने फनकार नहीं कहा, मेला से इस्तेमाल करके हदीस बना दो फनकार, अल्लाह ने कहा नहीं, जाओ इस फनकार को कह दो अगर आज भी जो गुनाह किया था उससे रुजू कर ले, उसका इजाला कर ले। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदे का इनकार किया था, सजदा आज भी कब्र पर जाकर कर ले, मैं सारी जिंदगी के गुनाह माफ कर दूंगा। शैतान के साथ अल्लाह का ये मामला है तो हम सारे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से है, हमारी तौबा अल्लाह को बड़ी पसंद है। इमाम गजाली हम लिखते हैं कि दो बंदे जा रहे थे, एक परहेजगार इबादत गुजार, एक गुनागार, लेकिन ये अभी तौबा करके निकला है। ये दोनों जा रहे हैं ऊपर धूप है, अल्लाह ने बादलों को हुक्म दिया जो साया करो, इनको धूप ना आए। जब ये दोनों जुदा होने लगे, एक तौबा करने वाला एक परहेजगार इबादत गुजार, अल्लाह ने बादल को हुक्म दिया ये जो तौबा करके निकला है ना, इसी को ऊपर साया करना है, उसको छोड़ देना है। ये तौबा अल्लाह को इतनी पसंद है। अल्लाह हम सबको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सौसी सफर में मदारी के तौर पर